आज की वीडियो में आपको सिखाऊंगा कि आप अपनी वीडियो के बैकग्राउंड में यूज़ होने वाले साउंड इफेक्ट को किस तरह हासिल कर सकते हैं खुद से फ्री के अंदर, बगैर किसी इंस्टाग्राम इन्फ्लुएंसर को, बगैर किसी यूट्यूबर को, बगैर किसी टिकटॉकर को डीएम के अंदर जाके उसकी मिन्नतें किए बगैर आप खुद से फ्री के अंदर कैसे ले सकते हैं। ऐसी कौन सी वेबसाइट है जो कि ट्रस्टेड भी हो, जिसके अंदर आपको दुनिया के जितने भी साउंड इफेक्ट हों आपको वो मिल जाएँ और सब के सब आपको सिर्फ 1 क्लिक के अंदर डाउनलोड करने पर आपकी गैलरी के अंदर आ जाएँ। ऐसी कौन सा तरीका है, ऐसी कौन सी वेबसाइट है, चलिए आइए कुछ नया सीखते हैं। यहाँ पर आपको सबसे पहले मैं आपको एक वेबसाइट का नाम बता दूँ, माई इंस्टेंट। ये वाली वेबसाइट नहीं है जिसके ऊपर मैं बात कर रहा हूँ, ये मैं इसलिए बता रहा हूँ कि इस वेबसाइट के अंदर आपको सारी दुनिया के साउंड इफेक्ट मिल सकते हैं। यहाँ पर भी आप यहाँ से भी इसको डाउनलोड कर सकते हैं, लेकिन आज की वेबसाइट के अंदर आपको न सिर्फ यहाँ पर साउंड इफेक्ट मिलेंगे बल्कि आपको उसके साथ साथ बैकग्राउंड म्यूज़िक भी मिलेंगे। आपको वो बैकग्राउंड के लिए म्यूज़िक चाहिए, साउंड इफेक्ट चाहिए, या फिर आपको कॉपीराइट फ्री इमेजेस चाहिए, कॉपीराइट फ्री वीडियोस चाहिए, वो सब आपको मिलेगा। अगर आपने इसका कंप्लीट यूज़ देखना है तो उसके लिए मैंने एक वीडियो ऑलरेडी बनाई है जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स ऊपर पिन बटन के अंदर आपको देखने को मिल रहा होगा। आप वहां पर क्लिक करके इस वीडियो के बाद जाके इसको चेकआउट कीजिएगा, ये भी बहुत कमाल की वीडियो है। उसके अलावा अगर आज की वीडियो के कंटेंट की बात करें तो यहाँ पर मैं आपको पहले वेबसाइट का यहाँ पर इंटरफेस दिखा दूँ, फिर मैं आपको इसका नाम बताता हूँ। यहाँ पर देखें, इसका सिंपल से इंटरफेस है। आपको यहाँ पर लॉगिन करने की ज़रूरत नहीं है, आप बगैर लॉगिन किए भी यहाँ पर काम कर सकते हैं। सबसे टॉप के ऊपर आपके पास ऑप्शन है एक्सप्लोर, फोटोज़, इलस्ट्रेशन, वेक्टर, वीडियोज़, म्यूज़िक, साउंड इफेक्ट, 3D मॉडल और गिफ्स। यहाँ पर आप इनमें सब का यूज़ कर सकते हैं। सब आपके पास जितने भी हैं कॉपीराइट फ्री हैं, कोई वाटरमार्क नहीं है। और यहाँ पर इस प्लेटफॉर्म के ऊपर से मैं खुद भी पर्सनली और दुनिया के लाखों यूट्यूबर यहाँ से अपने जो बैकग्राउंड म्यूज़िक होते हैं और साउंड इफेक्ट होते हैं वो यहीं से उठाते हैं। यहाँ पर जस्ट लाइक मैं म्यूज़िक वाले सेक्शन के ऊपर आ जाता हूँ। यहाँ पर आप नीचे आएंगे, यहाँ पर देखिए हमारे पास 22 लाख प्लस यहाँ पर हमारे पास म्यूज़िक की जो इसने हमें एक फ़ाइल बना के दी हुई है। तो आप यहाँ पर ऊपर सर्च करके भी म्यूज़िक का नाम आप यहाँ पर लिख के आप उसको भी यहाँ पर सर्च कर सकते हैं और अपनी वीडियो को बैकग्राउंड में यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर नीचे आएंगे तो मैं अगर आपको एक आध प्ले करके दिखाऊँ तो आप यहाँ पर चेक करें, इस तरह के म्यूज़िक आपको यहाँ पर देखने को मिल रहे होंगे। तो आप यहाँ पर इसको डाउनलोड करना बहुत ही सिंपल है। राइट साइड आप देखें, यहाँ पर कॉर्नर में आपके पास डाउनलोड का ऑप्शन आ रहा होगा। इसके ऊपर जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके पास ये आपकी गैलरी के अंदर डाउनलोड हो जाएगा। यहाँ पर ये देखें, मैंने इसको डाउनलोड किया है, ये यहाँ पर हमारे पास जो वो डाउनलोड होके आ गया है। अच्छा, यहाँ पर इसको पहले हम साउंड इफेक्ट देखते हैं, उसके बाद मैं आपको गैलरी में जाके दिखाता हूँ। यहाँ पर ये देखें, हम साउंड इफेक्ट वाले ऑप्शन के ऊपर आ जाते हैं तो यहाँ पर नीचे देखें हमारे पास 1,20,000 प्लस साउंड इफेक्ट हमारे पास अवेलेबल है। यहाँ पर किसी भी साउंड इफेक्ट के ऊपर आप क्लिक करके आप उसको सुन सकते हैं। यहाँ पर आप इस तरह सारे के सारे को प्ले करके यहाँ पर आप सुन सकते हैं। लेट्स सपोज आपने यहाँ पर कोई स्पेसिफिक सर्च करना है तो यहाँ पर सबसे टॉप के ऊपर आके आपने यहाँ पर समझो, यहाँ पर मैं लिख लेता हूँ लेयर्ड वुश। आपने यहाँ पर ये काफ़ी मशहूर साउंड इफेक्ट है तो इसको यहाँ पर ये सर्च करते हैं, ये आ गया, इसका रिजल्ट नीचे जाते हैं, यहाँ पर इसको प्ले करते हैं। यहाँ पर ये देखिए साथ साथ मैं प्ले कर रहा हूँ। ये हमारे पास हर किस्म के जितने भी हमारे पास वॉश के जो कि आपके सामने से कोई चीज़ गुजर जाए उसके पीछे जो साउंड इफेक्ट लगता है वो आपको हर किस्म के यहाँ पर मिल जाएंगे। अगर कोई और सर्च करें, लेट्स सपोज यहाँ पर मैं आगे जाता हूँ तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ माउस क्लिक। माउस क्लिक लिखने के बाद यहाँ पर जैसे ही मैं सेट के बटन के ऊपर क्लिक करूँगा तो यहाँ पर हमारे पास खाली 1563 यहाँ पर हमारे पास माउस क्लिक के यहाँ पर साउंड इफेक्ट आ गए हैं। तो यहाँ पर सबको आपने यहाँ पर प्ले करके आप यहाँ पर सुन सकते हैं। और डाउनलोड करना बहुत ही ज़्यादा इजी है। राइट साइड यहाँ पर देखिए कॉर्नर में डाउनलोड का बटन है, तो आप यहाँ पर इसके ऊपर क्लिक करके आप यहाँ पर इसको डाउनलोड कर सकते हैं। और इस तरह ही आप अपने जितने भी आपके पास कोई भी आपके जहन में आ रहा है, कोई किसी भी किस्म का साउंड इफेक्ट, आप उसको यहाँ पर ला के आप यहाँ पर उसका नाम सर्च करेंगे तो यहाँ पर वो वाला भी और उससे रिलेटेड भी आपको सारे साउंड इफेक्ट देखने को मिल जाएंगे। तो यहाँ पर गैलरी के अंदर में जाके आपको दिखा दूँ तो ये देखिए मैंने यहाँ पर 2 डाउनलोड किए, एक म्यूज़िक और एक साउंड इफेक्ट। तो ये दोनों हमारे पास ये आ गए हैं। इस तरह ही आपको आपके कंटेंट के हिसाब से, आपकी वीडियो के हिसाब से जो जो साउंड इफेक्ट चाहिए आपको सब के सब यहाँ से मिल जाएंगे। तो आपको किसी यूट्यूबर, इंस्टाग्राम इन्फ्लुएंसर के यहाँ पर तरले उठाने की ज़रूरत नहीं है। तो आप इस तरह इनका यूज़ करके कॉपीराइट फ्री कंटेंट बना सकते हैं। अब बात करते हैं कि ये कौन सी वेबसाइट है। इस वेबसाइट का नाम है पिक्साबे। इसका नाम तो आपने सुना होगा, आए दिन आपने कभी ना कभी इसका इस्तेमाल तो लाजमी किया होगा इमेजेस डाउनलोड करने के लिए। तो यहाँ पर ये इमेजेस नहीं डाउनलोड करके देता है, इसके अलावा हमारे पास ये काफ़ी ज़्यादा चीज़ें करके देता है। तो नेक्स्ट टाइम अगर आप पिक्साबे की वेबसाइट के ऊपर जाएँ तो यहाँ पर इसका लिंक जो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर भी दे दूँगा, तो आपने वहाँ पर इसके मज़ीद ये वाले ऑप्शन लाजमी देखने हैं। ये तो मैंने आपको सिर्फ खाली साउंड इफेक्ट का बताया, खाली म्यूज़िक का बताया। आप यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा चीज़ें यूज़ कर सकते हैं। यहाँ से इमेजेस उठा के आप अपनी वीडियोज़ के अंदर यूज़ कर सकते हैं, यहाँ से इलस्ट्रेशन यूज़ कर सकते हैं। तो काफ़ी ज़्यादा चीज़ें आप यहाँ से इसको देख के
करके यूज़ कर सकते हैं। तो आई होप आपको आज की वीडियो अच्छी लगी। अगर अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा। मिलते हैं किसी और मज़ेदार किस्म की वीडियो में। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।